हेलो गाइस, कैसे हो। मैंने आपसे कहा था ना एक नई जगह और नई वीडियो के साथ मिलेंगे। तो गाइस आज मैंने नया फ़ोन परचेज़ किया शॉप से। तो आज मैं आपके साथ वो फ़ोन शेयर करना चाहता हूँ। तो अब आइए बस आपको फ़ोन दिखाते हैं कैसा। ये देखिए दोस्तों, ये हमने एक शॉप से परचेज़ किया। मैंने ऑनलाइन परचेज़ नहीं किया इस फ़ोन को, क्योंकि मैं आज गया था तो मैंने वहाँ पर अपने डैड के लिए फ़ोन देखा था। मुझे सबसे ज़्यादा बात इस बात की खुशी है क्योंकि ये फ़ोन मैंने अपनी सैलरी से अपने पापा के लिए ख़रीदा है, क्योंकि मेरी यही यूट्यूब की पहली सैलरी आई थी। तो उनके लिए मैंने ये परचेज़ किया है। ये देखिए दोस्तों, वीवो Y81 सी मोर देन एवर, एकदम क्लासिक लुक और एक नंबर का फ़ोन दोस्तों। वीवो का ब्रांड एक से V11 भी अभी आया हुआ मार्केट में, बट वो ज़्यादा महंगा था, 24,000 का, इसलिए मैंने उसे परचेज़ नहीं किया। क्योंकि मेरे डैडी के लिए मुझे यही सबसे बेनिफिट लगा और इसलिए मैंने इसे परचेज़ भी कर लिया। ये मैंने कैश देके अभी लिया है शॉप से। चलो आज इसे ओपन करते हैं, देखते हैं। ये इसके इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। वारंटी कार्ड है मेरा दोस्तों। इसकी वारंटी 1 ईयर की है और वन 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 मंथ्स की इसकी वारंटी है। मतलब जैसे कि कोई इसमें इशू है, सॉफ्टवेयर दिक्कत आती है, हम इसे डायरेक्ट जगह रिप्लेस करवा सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये हमने निकाल लिया अपना फ़ोन और मैंने ऊपर रखा है वैसे। ये देखिए, फिंगरप्रिंट सेंसर हमारे यहाँ पे दे रखा है इन्होंने। ठीक है, आप देख सकते हो। इसका कैमरा, ये इसकी फ्लैश लाइट और ये फ्रंट पे कैमरा। मतलब सब तुम्हारा आपके सामने में इसे ऑन करता हूँ। देखिए दोस्तों, ये ऑन हो रहा है अभी। इसमें अच्छे अच्छे सारे लुक्स है। इसकी स्टार्टिंग वो देखिए, व्यू का ये ब्रांड देखिए आपके सामने ऑन हो गया। कोई बटन्स नहीं है, पूरी फुल HD दे रखा है, गोरिल्ला ग्लास है। ये देखिए आपके सामने ऑन कर देते इसे। ये देखिए, नज़दीक से देखते से, ये से ऐप्स है सारे। ये देखिए गाइस, ये इसके साइड में बटन्स दे रखे हैं। यहाँ पे इसका वॉल्यूम का है, माइनस ऑफ करने का। यहाँ इसे ऑफ करने का बटन है। ये हमारा फ्रंट कैमरा, ये ऑफ कैमरा। ये हमारा बैक कैमरा और लाइट दे रखी है यहाँ पे। और इसका चार्जिंग सिस्टम नीचे है, स्पीकर भी यहाँ पे है नीचे। चलो दोस्तों, अब इसका कैमरा चेक कराते हैं आपको। ये दोस्तों, इसमें ये इसका बैक कैमरा है। देख सकते हैं आप कितना अच्छा है। क्वालिटी सबसे बेस्ट है। और दोस्तों, इसमें सबसे खास चीज़ हम आपको बताना चाहते हैं क्योंकि इसमें पोर्ट्रेट मोड भी है, जो A1 में आया था सबसे पहले। जिसकी हम फोटो लेंगे उसके छोड़ के सब कुछ ब्लर कर देगा। HDR है इसमें और फेस ब्यूटी, वीडियो, सब कुछ इसमें है। और देखो, मैंने एक फ़ोटो क्लिक की थी अपनी, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, बिल्कुल फटेगी नहीं सर दोस्तों फ़ोटो इसकी। आप देख रहे, मेरी फ़ोटो है इसमें, बिल्कुल फटेगी नहीं। आप इसे कितना ही जूम कर लीजिए। और दोस्तों, एक ख़ास चीज़ इसमें जो अभी आई है, अभी तक मेरे हिसाब से इसी फ़ोन में फीचर्ड और किसी में मैंने अभी तक देखा नहीं है। ये देखिए, आइज प्रोटेक्शन। देखिए, इससे इंसान की आई प्रोटेक्शन रहती है। और आप देख सकते नीचे ये इसके बाकी ऑप्शंस है।
जो नॉर्मली वैसे सारे फ़ोनों में होते हैं। ये देख लीजिए, बट इसका आइस प्रोटेक्शन सबसे बेस्ट है सर दोस्तों। अब करते हैं इसके फीचर्स की बात। आपने फ़ोन तो देख ही लिया वैसे। ये देखिए, फिंगरप्रिंट तो आपको दिखाई दिया था मैंने ऐसे। ये देख लीजिए, ये हो गया ऑफ, ये हो गया ऑन। ओके दोस्तों, अब इनकी फ़ीचर की बात करते हैं। आप दोस्तों अब आते हैं इसके फीचर्स की बात। ये है, इसमें फ्रंट कैमरा 5 MP का है और बैक कैमरा इसका 13 MP का है। इसमें 3260 है एम्पेयर की बैटरी है इसमें। डिस्प्ले आप देख ही रहे हो, गोरिल्ला ग्लास लगा हुआ है और 1 ईयर की वारंटी भी है। और ज़्यादा महंगा नहीं पड़ा मुझे, ये सिर्फ 12,000 का ही पड़ा है शॉप से। वीवो का एकदम क्लासिकल फ़ोन है, इससे बेस्ट फ़ोन। और इसका इसका बैक देखिए आप, कितना अच्छा वो है इसका डेकोरेट। इससे अच्छा मेरे हिसाब से आपको मिलेगा नहीं फ़ोन मार्केट में। जो अपना बजट लेके चलते हैं, फैमिली के लिए कोई गिफ्ट करना चाहते हैं तो सबसे बेस्ट है। और मैंने अपने पापा को यही गिफ्ट दिया है। उन्होंने बहुत कुछ, आज मैंने उनको अपनी फर्स्ट सैलरी, यूट्यूब की सैलरी से मैंने डैड को गिफ्ट दिया। ये देखिए, 1 मिनट रुकिए, आपको एक चीज़ और दिखाते हैं हम। हेलो गाइस, मैंने कहा था ना, तो मैंने अपने डैड के लिए परचेज़ तो कर लिया। मैं जिस शॉप पे गया था उन्होंने मुझे एक गिफ्ट भी दिया। तो उन्होंने बोला सर आप किस चीज़ के लिए, मैंने उनको बताया कि मैंने अपने डैड के लिए मैंने गिफ्ट दे रहा हूँ, तो मुझे उन्हें परचेज़ करवाना है तो ये गिफ्ट। तो उन्होंने मुझे ये हेल्प की और ये फ़ोन परचेज़ करवाया। सबसे अच्छा मुझे फ़ोन लगा। और ये देखिए, उन्होंने मुझे एक गिफ्ट भी दिया है। मीन्स मैं उनकी शॉप से मतलब फ़र्स्ट टाइम लेने गया था तो उन्होंने मुझे अच्छा गिफ्ट दिया है। मगर ये मतलब पापा के काम तो आएगा नहीं, मगर मोम के ज़रूर काम आ सकता है ये हमारी चीज़। ये देखिए, एक बार इसे ओपन करते हैं। तो हमारा गिफ्ट ओपन हो गया है। तो मैं चाहता था ये गिफ्ट मैं आपके साथ शेयर करूं, जो मुझे वहाँ से मिला उस शॉप से। ये देखिए, ये मेरी मोम के किचन में ज़रूर काम आएगा, और किसी के काम आए ना आए। ये देखिए, इसमें 3 कंटेनर है। ये उसके ढक्कन और ये कुछ 3 कंटेनर्स हो गए। देखिए, जब रेड कलर है, कलर तो 2 थे बट रेड उन्होंने मुझे परचेज बोला कि अच्छा है, चलो कोई नहीं, ले लेते हैं। ये देख लीजिए दोस्तों, ये 3 कंटेनर मुझे उस पर मिले हैं फ़ोन के साथ। तो आप देख ही सकते हो कि मुझे कितना सारा सामान मिला है। और आई एम हैप्पी जो मैंने वीवो का फ़ोन परचेज़ किया। चलो गाइज़, नेक्स्ट टाइम मिलते हैं और नेक्स्ट वीडियो के साथ और नई जगह। आज तो मैं फ़ोन ले आया इसलिए मैं आपके साथ शेयर करना पसंद किया। चलो दोस्तों, बाय। एंड लाइक एंड शेयर ज़रूर करना सर दोस्तों चैनल मेरा, कि आप शेयर करोगे और शेयर सब्सक्राइब करोगे तो इससे मुझे पता चलेगा आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही है। तो मैं आपके लिए और वीडियोस लेता आता रहूँगा। और आपको अगली वीडियो में ये ज़रूर बताऊँगा कि यूट्यूब से जल्दी पैसे कैसे कमाया जाए और जल्दी से न्यू यूट्यूबर से पुराना यूट्यूबर कैसे बनाए। ओके दोस्तों, हैव ए नाइस डे। हेलो दोस्तों, मैंने कहा था ना, एक नई चीज़ के साथ फिर मिलूँ आपसे मैं। देखिए, मैंने आपके लिए एक नई वीडियो बनाई है और इसमें मैंने एक नई अमेज़ोन से नई चीज़ परचेज़ की है। तो रुको यार, मैं आपको बता ही दूँ, मैंने परचेज़ ही किया है तो आपको पता दिखाऊंगा क्या। तो 1 मिनट वेट कीजिए, मैं आपको दिखाता हूँ। आओ।